हाय गाइस, कहाँ जा रहे हैं सब लोग? The driver when they're sitting inside. Goodbye kisses and photos. Hey, you're not going to take the photo? Hey, I'm not. Hey. Hey, honestly. Hey, to vote. Hey, to vote. Hey, honor vote. Achar guy. I used to give pickle. Who's sitting back? Hey, I'm meeting with you. Side meeting. Hey. Here. Chalo, bello. Hey. What that Yes. This is how much, man. Come to Nepal, man. I'll come to New Zealand. Come to Kerala, okay? Yeah. Achar guy. Hey, meet Rajesh, man. Meet starter. He'll cry. You're not going. Bye. Yeah, bye. Bye, everybody. Bye. Photographer मचुए Bye. What is it? Don't your dinner. You are terrible storyteller, man. Bye, guys. Bye. See you, man. See you, guys. See you. Hello, guys. Wale guys, they're going, guys. Yeah, I do. Camera versus camera. Yeah, camera versus camera. Hey, don't cry. Don't cry. See, I saw you. What is? I'm missing Rajesh, man. You're missing Rajesh. He'll come to have starter. Main course. I'll be in volleyball. Outside. എങ്ങനെ വന്ന ഫ്ലൈറ്റിലാണോ മനെ ദിബർഗറിനോ അരെ ഞങ്ങൾ മൂന്നാൾ ബൈ മിസ്സി മാൻ തെങ്ങിന്റെ പടം ഉണ്ട് നേരെ കേരളത്തിലേക്ക് गाइस ये है मेघालय का नॉर्थ ईस्ट एडवेंटिस्ट यूनिवर्सिटी का बैक साइड का व्यूज़। यहाँ से पहाड़ से आप लोग देख पा रहे हैं कि सुबह सुबह बहुत ज़बरदस्त अच्छे से दृश्य है और इधर ठंडी ठंडी हवा भी बह रही है और मज़ा आ जा रहा है सुबह सुबह। ऐसे जगह हम लोग पहले बार आए हैं बहुत दिन के बाद, तो मज़ा ले रहे हैं सुबह सुबह।
अंदर है हम लोग का दोस्त का लुक। तो गाइस अभी हम लोग यूनिवर्सिटी की ओर जा रहे हैं, घूम घाम के अभी फिर रिटर्न जा रहे हैं। अभी नहा धो के खा पी के फिर जो घर जाने वाले घर जाएंगे और हम लोग यहीं रुकेंगे और खा जाएंगे हम। और आप लोग जो सब्सक्राइब नहीं किए हैं मेरा वीडियोज या ओलिवर भाई का यूट्यूब चैनल को जो सब्सक्राइब नहीं किए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आप लोग के लिए बहुत अच्छे वीडियो बनाए हैं मेहनत करके, और हम लोग स्ट्रगल करके इतना गड़ा डिब्बा प्लान करके, और भाई साहब बहुत पेशेंस से किए हैं, तो प्लीज़ कर दीजिएगा। हम लोग का छोटा भाई है, हम आप सब वही का नन्हे मुन्ने बच्चे हैं, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। इतना ही आप लोग से रिक्वेस्ट है और उम्मीद है। थैंक यू। सी टाइप किसके पास है? मेरा नहीं है, भाई का है। सी टाइप देना बेचार से। सी टाइप है ना मेरे पास। क्या है तेरा नाम है साला? 3C फॉल जा रहे हैं हम लोग। ये ब्लॉगर गाड़ी आ रहा पीछे। अरे त्रिशी फॉल। चलो चलते रहो। It's a waterfall, and Oliver is coming. Because of the fuel, it's not one. It's just near our house. Okay. Oh yes. They are tilting the ground. Oh, it's not clear because of the field, because of the crops. But it seems like when they're not cutting the crops, we can see the ground in the water. This one. Over there. Very beautiful. अच्छा ठीक है। अन्य पंक्चर क्या? हाँ मैं तो बाहर आया था घूमने के। हाँ उधर। Hello guys, we are coming to see the beauty. मेघालय। पानी see? ये मेरा दोस्त है। ठीक है। और पूरा मेरा दुख है और ये मेरा वापस जा रहे हैं। त्रिची फॉल देख लिया, बहुत अच्छा टाइम। न्यू फ्रेंड बने हमारे ये।
भागो भागो भागो। ओह ऊपर जाना है। दौड़ते दौड़ते पूरा थक गए यार। कितना ऊपर चढ़ना, देख रहा है ना सीढ़ी? हाँ इधर गया है ऊपर से, ऐसा गया है ऊपर ऊपर। क्या मेरा कलेजा है ना अंदर वाला ढक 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 कर रहा है यार। आजा आजा, अब नहीं भागोगे? भागना है जल्दी। क्या बोलेगा, भागना पड़ता है, देखा ऐसा क्या हो गया यार। तो अभी हम वापस जा रहे हैं और बस आज के लिए इतना ही। आई होप यू ऑल एंजॉयड दिस वीडियो। तो बस इसी बात पे लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर से कर देना। टिल देन स्टे सेफ, स्टे काम, स्टे पॉजिटिव एंड पीस आउट।